अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नमस्कार तमाम इलेक्ट्रो होम्योपैथिक चिकित्सक मित्रों। आज आपको मैं स्त्रियों और बच्चों के खांसी, जो बहुत ज़्यादा खांसी होने से खांस खांस के, चाहे बच्चे हों या बुजुर्ग, स्त्रियां पेशाब उल्टी कर डालते हैं, ऐसी स्थिति में आपको जो रेमेडी दी जा रही है बताने जा रहा हूँ। इसको ध्यान से देखें और अपने डायरी पे लिखें। यह प्रोटोकॉल सबसे पहले आपको लेना है, जैसे ये P3 की 30वां डालोसन, इसे मिक्सचर मेडिसिन बनाना है। तो हमें P3 की 30वां डालोसन का 30 ml बॉटल में 15 ml लेना है। इसके साथ आपको RE की दूसरे डायलोसन में 5 ml लेना है। F1 की आपको दूसरा डायलोसन में इसे भी 5 ml लेना है। और C2 ये भी दूसरा डायलोसन से, इसे भी 5 ml लेना है। अब सभी मेडिसिन जब मिल गए, अब इसको ढक्कन लगाकर बढ़िया से आपको 108 बार झटका दे देना है। ये हो गई खांसी की मेडिसिन तैयार, शुद्ध। अब इसको लेने का तरीका यह है कि वजन के अनुसार से लेना है, या चिकित्सक अपने अनुभव के अनुसार से छोटे बच्चे को कितना देना है, बड़े को कितना देना है, ये अपने अनुभव के आधार पर गुनगुने पानी से लेना है। छोटे बच्चों को 3 से 5 बूंद, 4 बूंद, 10 बूंद, दिन में 3 से 4 बार। बड़ों को 20 से 25 बूंद गुनगुने 1 कप पानी में, दिन में 3 से 4 बार। जैसा भी खांसी हो ठीक होगा ये, क्योंकि यह इलेक्ट्रो होम्योपैथी मेडिसिन के चमत्कारी मेडिसिन है। इसके साथ में आप और कुछ भी जो इलेक्ट्रो होम्योपैथिक मेडिसिन हो, चाहे पेटेंट हो, साथ में दे सकते हैं। क्योंकि एक ही मेडिसिन दोगे तो रोगी ठीक नहीं होगा, उसको भ्रम पैदा हो जाता है कि एक मेडिसिन से मैं कैसा ठीक होंगी, उससे 1-2 मेडिसिन देना पड़ेगा। क्योंकि भारत में एलोपैथिक चिकित्सक जितने भी हैं, कम से कम एंटीबायोटिक, सिरप, ऐसा करके 3 से 4 प्रकार की मेडिसिन देते हैं। आप उसी मेडिसिन को अलग अलग बना दीजिए इलेक्ट्रो होम्योपैथी में, और 2-3 बॉटल दे दीजिए, उससे उसका बीमारी दूर हो जाएगा। तो आप समझ गए मिक्सचर मेडिसिन बनाने का तरीका। आप सभी का चिकित्सक मित्र अब्दुल कादिर खान, रायगढ़, छत्तीसगढ़ से। इस तरह से नया नया वीडियो बताऊंगा अब, और बनाने का तरीका भी बताऊंगा मिक्सचर मेडिसिन बनाने का।